अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? जैसा कि आप लोगों का अंदाज़ा है कि मौसम बहुत तेज़ी से बदल रहा है और प्रॉब्लम्स भी उतनी ही आजकल सामने आ रही हैं। खांसी की, नज़ला, ज़ुकाम और जिस तरीके से आपको पता है ड्राई कफ़, आजकल खुश्क खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, बच्चों को भी बड़ों को भी। तो उसके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त होम रेमेडी लेकर आए हैं, जिसमें आपको लेनी होगी ये फ़िलफ़िल दराज़। ये एक जड़ी बूटी है, बड़ी आराम से आपको मार्केट में मिल जाएगी, फ़िलफ़िल दराज़। और ये है दखनी मिर्चें भी इन्हें कहा जाता है, वाइट पेपर। यानी जिस तरह काली मिर्चें होती हैं, इसी तरह ये सफ़ेद मिर्चें होती हैं, जिन्हें कुछ लोग दखनी मिर्चें भी कहते हैं, और वैसे ये हैं वाइट पेपर। ये हो गई। और तीसरी आपने जो इसमें चीज़ लेनी है वो लेना है शहद, वो भी छोटी मक्खी का। एक आता है बड़ी मक्खी का शहद, जो इतना ख़ास कोई करामत नहीं है और उसके कोई इतने ख़ास फ़ायदे नहीं है, लेकिन यह छोटी मक्खी का शहद लें आप। फिर आपने करना क्या है दोस्तों, कि आपने तकरीबन हाफ़ टी स्पून ये दखनी मिर्चें लेनी है। हाफ़ टी स्पून दखनी मिर्चें लेने के बाद तकरीबन आपने 4 से 5 ये फ़िलफ़िल दराज़ लेनी है। 4 से 5 फ़िलफ़िल दराज़ और तकरीबन हाफ़ टी स्पून ये आपकी सफ़ेद यानी दखनी मिर्चें, वाइट पेपर। और उसके बाद आपने 1 टीस्पून लेना है शहद, खालिस शहद छोटी मक्खी का, ये आप ले लें। ये लेने के बाद आपने करना क्या होगा, ये लेने के बाद आपने करना क्या है कि इसमें ये आपने डाली 4 फ़िलफ़िल दराज़, और तकरीबन आईडिया से मैं आपको बताता हूँ कि ये लेनी है वाइट पेपर, दखनी मिर्चें। और उसके बाद आपने करना क्या है, फिर आपने अच्छे तरीके से इसको कर लेना है ग्राइंड। ये देखें आप व्यूअर्स, आपने इसे किया ग्राइंड, ये देखें आप। ये देखें व्यूअर्स, ये हमने इसे बहुत अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लिया। ये देखें, ये बड़े अच्छे तरीके से ग्राइंड करने के बाद आपने करना क्या है कि इसमें तकरीबन 1, 2, इसके बाद आपने, और व्यूअर्स शहद जो आपने लेना है वो खालिस शहद लेना है। ये आपने 1 चम्मच इसमें डाला शहद, क्योंकि हमने थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, इसलिए आप इसमें 1.5 चम्मच। फिर ये आपने इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेना है। और व्यूअर्स, बनाने के बाद आप इसको अपनी उल्टे हाथ की हथेली पर डालेंगे, लाइक दिस। और उल्टे हाथ की हथेली पर डालकर आपने सीधे हाथ की, जो आपकी शहादत की उंगली होती है, उससे इसको चाटना है। छोटे बच्चे हों, बड़े हों, जो भी हों, बलगम, रेशा और ड्राई कफ, खांसी और सीने में दर्द, जलन, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम हो, इससे बहुत जल्द आराम आएगा। और ये बहुत ज़बरदस्त एक रेमेडी आपको बताई है, जो इस सीज़न में ख़ास तौर पे आपको बहुत कारआमद होगी आपके लिए। तो व्यूअर्स, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अल्लाह पाक आप लोगों को सेहतमंद रखे, तंदुरुस्त रखे, बच्चों को, तमाम बच्चों को प्रॉब्लम्स इस तरह की जो होती हैं इनसे दूर रखें। इस रेमेडी का इस्तेमाल करते रहिए।
और सेहतमंद रहिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।